मिस्टर चिट्टी प्लीज पिकअप द कॉल। आपका फोन की घंटी बहुत ही देर से बज रहा है। मिस्टर चिट्टी प्लीज पिकअप द कॉल। आपको चाहने वाला किसी ने दिल से याद कर रहा है मिस्टर चिट्टी। कृपया आप जल्द से जल्द फोन उठाइए वरना आपका फोन कट जाएगा। किसी को अर्जेंट बात करना है आपसे। मिस्टर चिट्टी प्लीज पिकअप द कॉल। पिकअप द कॉल।